दोस्तों आप लोगों से ये उम्मीद नहीं थी यार, इतना मेहनत करके भाई यार वीडियो बनाया और इतने कम व्यूज वीडियो बनाया है यार कि आप लगता है कि सेकेंड वीडियो बनाना ही छोड़ दूँ यार। कि आप लोग चाहते क्या हो, मैं मेहनत करूँ आप लोग सपोर्ट भी नहीं कर रहे हो यार, ऐसा क्यों दोस्तों? एक बार भाई प्लीज इस वीडियो को देख कर बताओ कि कैसा है, कहाँ पर मिस्टेक, कहाँ पर गड़बड़ी है यार। सेकेंड बार वीडियो शुरू करके लिख दिया हूँ यार, प्लीज।